चले, चलो दूर तक अजनबी रास्तों पे पैदल चले, कुछ ना कहें, अपनी अपनी तन्हाइयां लिए, सवालों के दायरों से निकलकर, रिवाजों की सरहदों के परे हम यूं ही साथ चलते रहें, कुछ ना कहें। तुम अपने माजी का कोई जिक्र ना छेड़ो, तुम अपने माजी का कोई जिक्र ना छेड़ो, मैं भूली हुई कोई नज्म ना दोहराऊं। तुम कौन हो, मैं क्या हूं, इन सब बातों को बस रहने दे, कुछ ना कहें। चलो दूर तक अजनबी रास्तों पे पैदल चले। मेरा जो स्कूल था सेक्रेड हार्ट कॉन्वेंट अमृतसर में, तो कभी कभी हम लोग रिसेस में पीछे बाहर निकल के पीछे खेत ही खेत थे चारों तरफ, तो आई हैड डिस्कवर्ड अ स्मॉल लिटिल रुइन ऑफ टेंपल, तो नहीं कहा जा सकते, ज़मीन में एक छोटा सा बना होता है ना टेंपल नुमा कोई चीज़, टेंपल ही शायद उसको कहेंगे। That used to fascinate me a lot. तो मैं रिसेस में कभी कभी पीछे जाके खेतों से मैं वहाँ जाके बैठ जाती थी, तो उस एहसास जो मुझे वहाँ पे होता था उसके बारे में मैंने ये पोएम बाद में लिखी। आंचल से लिपटे अजनबी हवाओं के लम्स, दूर किसी गिरजे में शाम की घंटियाँ सी, आंचल से लिपटे अजनबी हवाओं के लम्स, दूर किसी गिरजे में शाम की घंटियां सी, शफक के सुनहरे खेतों के उस तरफ, मैले से टीले के करीब करीब, एक उजाड़ सा है टूटा हुआ कदीम मंदिर। मैं यूं ही हर बार चली आती हूं यहां, मैं यूं ही हर बार चली आती हूँ यहाँ, कच्ची राहों से गुजर कर आबादी से परे इस छोटे से खंडर तक, टीले से सटी दीवार पे लिखे हैं बुझे बुझे से कुछ नाम, गोया शब भर के मुसाफिर अपने निशान छोड़ गए हों, और मैं दरवाजे की आड़ में छुप कर देखा करती हूँ मुकद्दस इस बुत को, ना फूल चढ़ाए हैं कभी ना सजदा ही किया है, ना फूल चढ़ाए हैं कभी ना सजदा ही किया है, महज देखा करती हूँ देर तक, और शफक के सुनहरे खेतों को पार कर हर बार यूं ही चली आती हूँ यहाँ, दीवार पर लिखे नामों में अपना नाम ढूंढा करती हूँ। शुक्रिया, धन्यवाद, थैंक यू। एक वो देजा वू की जो फीलिंग होती है, आई थिंक आई वॉज ट्राइंग टू एक्सप्रेस दैट। आसमानों में बुझे हुए ख्वाबों का धुआं सा, आसमानों में बुझे हुए ख्वाबों का धुआं सा, पसे मंजर में कहीं कहीं रोशनियां सी जलती हैं, हद्दे नजर से परे जा रहा है कोई, हद्दे नजर से परे जा रहा है कोई, एक लफ्ज है घुट कर रह गया है, दहलीज पर मेरे साथ खामोशी खड़ी है। आसमानों में बुझे हुए ख्वाबों का धुआं सा, पसे मंजर में कहीं कहीं रोशनियां सी जलती हैं, हद्दे नजर से परे जा रहा है कोई,
एक लफ्ज है घुट के रह गया है, दहलीज पर मेरे साथ खामोशी खड़ी है। फिर से अपने पास लौट आऊंगी मैं, फिर से अपने पास लौट आऊंगी मैं, और वो लफ्ज़ जो घुट के रह गया था, उसी लफ्ज़ को लेकर दिन के निकलने से पहले एक और नज़्म लिखूंगी।